Myself, Dr. Pratibha Mishra. Today's lecture is for BA fourth semester students, History of Modern Europe. Students, the topic that I'm going to discuss with you today is very important. Not because it's important and relevant in itself, but because it has some striking similarities with the coronavirus crisis. Like Professor Barry Ashengreen, who is a professor of economics at the University of California, Berkeley, says that both 1918 pandemic and economic cataclysm of the 19th centuries had things to teach us in confronting the coronavirus. So I'm talking about the Great Depression of 1929. Let's get started. There are historians and economists who have dealt with in detail with this topic of depression. Like we have Jeff Madrick, Steve Fraser, Daniel Cohen, Harold James. All of these people have described in detail the hardships that were faced by the people of America during depression. So many books and novels have been written on this depression. John Steinbeck wrote the novel The Grapes of Wrath on this particular event in American history. This was an event which not only affected America adversely, but the entire world. So let us first discuss about the causes of the depression. Many of us think that stock market crash was a cause of depression, but in fact it was not a cause, it was an indicator. Just like the fall of Constantinople in 1453, just like the fall of Bastille in the French Revolution. So stock market crash was in fact an indicator. So let us first discuss about the causes of the economic depression of 1929. So causes include the decisions made by the US Federal Reserve that caused a decline in the money supply and a monumental decline in spending that generated a decline in production, banking panics and bank failures in the US, excessive stock market speculation in the US, maintenance of the international gold standard, which actually created a network of countries financially related through the gold standard. Now let us discuss about stock market crash and the issues that were related to it. World War I ke baad ka jo daur tha wo vaishvik arthvyavastha ke lihaz se bahut kharab period mana gaya hai. बहुत सारी कंट्रीज़ इकोनॉमिक हार्डशिप से गुजर रही थी, लेकिन अमेरिकन इकोनॉमी वॉज एन एक्सेप्शन. अमेरिकी इकोनॉमी ग्रो कर रही थी. अमेरिका में इस पीरियड को रोरिंग ट्वेंटीज़ कहा जाता है. इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो रही थी, इसी वजह से वॉल स्ट्रीट में शेयर्स के स्टॉक प्राइसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे थे. यू नो वॉल स्ट्रीट इज़ एन 8 ब्लॉक लॉन्ग स्ट्रीट इन Lower Manhattan in New York City, where there is NYSE, New York Stock Exchange, world's largest stock exchange. So there was consumer culture all around. US companies उस समय mass production कर रही थी, नए appliances market में थे और American lifestyle का धीरे धीरे हिस्सा बन रहे थे. Radio, washing machine, refrigerator, इन सबकी demand हर 2 साल में दुगनी हो रही थी. ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए भी ये पीरियड बहुत अच्छा था. तो कंपनीज के शेयर प्राइसेस और भी बढ़ रहे थे. देयर वाज काइंड ऑफ अ कलेक्टिव यूफोरिया. जनरल मोटर्स के जो हेड थे, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा, उसमें उन्होंने लिखा कि एवरीबडी ऑट टू बी रिच, एंड दैट ही रोट जस्ट 1 ईयर बिफोर द स्टॉक मार्केट क्रैश. सो स्पेक्यूलेशंस अबाउट द स्टॉक मार्केट वॉज अ डेली रूटीन. Banks were willing to loan to middle class. Everybody profited. Bankers, brokers, common men. Every sound, savvy, prudent people was justifying this economic growth. जो common आदमी था उसके लिए एक बहुत अच्छी economic opportunity थी. जिन लोगों को stock market की modus operandi का भी अंदाजा नहीं था कि वो कैसे काम करता है, वो लोग भी अपनी छोटी छोटी सेविंग्स को स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने लगे. उन्हें लगता था कि उन्हें शेयर मार्केट से अच्छे रिटर्न मिलेंगे और वो अमीर बनने का सपना देख रहे थे.
तो आम आदमी के इन इन्वेस्टमेंट से भी स्टॉक मार्केट धीरे धीरे बहुत ओवरवैल्यूड होने लगा और स्टॉक मार्केट की कीमतें आसमान छूने लगी। 1929 में लगभग $2 बिलियन इन्वेस्ट किए गए थे स्टॉक मार्केट में। अगस्त 1929 में ये बहुत ऊंचा उठा और एक्चुअल फाइनेंशियल कंडीशन इससे शो नहीं हो रही थी। 1929 की शुरुआत से यूएस इकोनॉमिक ग्रोथ धीरे धीरे स्लो होने लगी। फिर कंपनीज में प्रोडक्शन कम हुआ, बेरोजगारी बढ़ने लगी। अमेरिका में एग्रीकल्चर सेक्टर पहले से ही प्रॉब्लम में था, फिर वहाँ पे सूखा पड़ा और धूल भरी आंधी आई, जैसे कि अमेरिकन हिस्ट्री में डस्ट बाउल सिंड्रोम कहा गया। लेकिन इन सब के बाद भी लोग लगातार स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे थे। 1927 से 1929 के बीच में स्टॉक मार्केट की वैल्यू लगभग डबल हो गई थी। सितंबर अक्टूबर 1929 के आसपास स्टॉक मार्केट धीरे धीरे लड़खड़ाने लगा और आगे जो हुआ उसको अमेरिकन हिस्ट्री में बबल बर्स्ट कहा जाता है। मतलब 24 अक्टूबर 1929 को, जिसको कि ब्लैक थर्सडे कहा जाता है, उस दिन $5 अरब का नुकसान हुआ स्टॉक मार्केट में। और थोड़ी दिन के बाद, दैट इज 29 अक्टूबर 1929, $14 अरब का नुकसान हुआ। इसको अमेरिकन हिस्ट्री में ब्लैक ट्यूसडे कहा जाता है। फिर आने वाले दिनों में बहुत सारी कंपनीज के शेयर प्राइसेस लगभग 90% तक गिर गए। जब इतनी गिरावट हुई तो लोगों में पैनिक क्रिएट हुआ और उन लोगों ने इन्वेस्ट करना बंद कर दिया। बिजनेसेस को जब इन्वेस्टमेंट नहीं मिला तो बिजनेस एनवायरमेंट में पैनिक क्रिएट हुआ और वो क्रिटिकल हो गया। स्टॉक मार्केट लॉस और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से लोगों ने अपनी स्पेंडिंग कम कर दी। इस कारण के ऊपर बहुत गहरा साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ा था, जिसका सीधा असर कंपनियों के परफॉर्मेंस पर पड़ा। उनको अपने प्लांट्स बंद करने पड़े, बहुत सारी कंपनियां बंद हो गईं। प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फेल बाय 1/3 एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन फेल बाय 1/2। धीरे धीरे अनएम्प्लॉयमेंट और बढ़ा, लोगों के पास पैसा बहुत कम हो गया और पैसा कम होने की वजह से उन्होंने जो अपनी सेविंग्स बैंक में जमा कर रखी थी उसको लोग निकालने लगे। इन फैक्ट दिस वॉज अ बैड पीरियड फॉर बैंक्स इटसेल्फ, बैंकों के लिए, क्योंकि ये बहुत मुश्किल था कि वो एक साथ सारे डिपॉजिटर्स की रकम को जमा कर सकें, क्योंकि बैंक्स ने ऑलरेडी लोन दे रखे थे। तो जिन लोगों को लोन दिए थे वो लोन को रिपे कर पाने की स्थिति में नहीं थे, और एक साथ सारे डिपॉजिटर्स का पैसा बैंक वापस लौटा दे, ऐसी कंडीशंस बैंक की नहीं थी। धीरे धीरे बैंक फेल होने लगे। 1933 तक लगभग 8,000 से ज़्यादा बैंक फेल हो गए थे। जब लोगों को बैंक फेलियर की खबर लगी तो और भी ज़्यादा लोग इकट्ठे हुए पैसे निकालने के लिए। तो इस तरीके से मनी सप्लाई मार्केट में बिल्कुल बंद सी हो गई थी। इन फैक्ट देर वॉज नो मोर कॉन्फिडेंस इन द यू एस इकोनॉमिक सिस्टम। तो इस तरीके से अमेरिकन इकोनॉमी का डाउनफॉल शुरू हो गया। सरकार ने भी इस डाउनफॉल को कंट्रोल करने के लिए कोई अच्छे स्टेप नहीं लिए। क्राइसिस के समय अमेरिकन प्रेसिडेंट हर्बर्ट हूवर थे। ऐसा लगता था कि गवर्नमेंट को फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, इसलिए उन्होंने कोई स्टेप नहीं लिए। ड्रग्स के प्राइसेस उस समय बहुत हाई थे, उसको कम नहीं किया। लेकिन क्योंकि गरीबी बढ़ रही थी तो गरीबी की वजह से लोग वस्तुओं के ऊंचे दाम चुकाने में इनकैपेबल थे, इसीलिए लोग दूसरे देशों से जो सस्ता माल आ रहा था उसको खरीदने लगे। इस ट्रेंड को यूएस इकोनॉमिकल ग्रोथ के लिए एक इम्पेडिमेंट मानते हुए या एक व्यवधान मानते हुए प्रेसिडेंट हूवर ने स्मूथ हॉली टैक्स लगा दिया। बाहर से आने वाले लगभग 20,000 प्रोडक्ट्स पर ऊंचे टैरिफ लगा दिए गए, जिसका पर्पस था कि उनके दाम भी यूएस में मिलने वाले प्रोडक्ट्स के बराबर हो जाएं और लोग यूएस का माल खरीदें। लेकिन यूएस के इस स्टेप से बाकी देश भड़क गए और उन्होंने भी यूएस के प्रोडक्ट्स पर ऊंचे टैरिफ लगा दिए। इसके बाद यूएस इम्पोर्ट जो कभी 7 बिलियन का था वो अब 2.5 बिलियन पर आ गया। इसका सीधा इम्पैक्ट इंटरनेशनल ट्रेड पर पड़ा। सो वी कैन से कि हूवर्स पॉलिसीज मेड यूएस इकोनॉमी फ्रॉम बैड टू वर्स। जो अभी रिसेशन में थी वो धीरे धीरे डिप्रेशन में बदल गई। हूवर ने कुछ और भी स्टेप्स लिए थे जो बहुत गलत साबित हुए। उन्होंने फाइनेंशियल वर्ल्ड के कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए एक बहुत गलत स्टेप लिया था। वर्ल्ड वॉर 1 के बाद जर्मनी की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब हो गई थी और उसको अमेरिका से फंड मिला था रिकंस्ट्रक्शन के लिए। जर्मनी वर्ल्ड वॉर 1 के बाद अपने पैरों पे खड़ा हो रहा था। प्रेसिडेंट हूवर ने जर्मनी को दिया गया फंड वापस लाने का फैसला लिया एंड जर्मनी वॉज हिट हार्ड बाय द विड्रॉल ऑफ द यूएस फंड। दिस वे द डिप्रेशन क्रॉस द अटलांटिक्स
what was just a local affair became a worldwide affair. क्योंकि बहुत सारे देश उस समय वर्ल्ड वॉर वन के क्राइसिस से उबर रहे थे और अपनी इकोनॉमी को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे थे. लेकिन जर्मनी को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ था, उसको फाइनेंशियल एड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी. इस समय हुवर का ये स्टेप अमेरिकन इकोनॉमी के लिए बहुत ख़राब साबित हुआ. यही पीरियड था जब जर्मनी में नाजीवाद की शुरुआत हुई. It has been said that Hitler was supported by the jobless and the panic-stricken people. It was bad period for the Jews as well. उनको scapegoat बनाया गया था, मतलब उनको बलि का बकरा बनाया गया था, क्योंकि यही लोग थे जो अमेरिका की फाइनेंशियल एक्टिविटीज को सपोर्ट कर रहे थे और उनको कैपिटलिज्म के एक एपिटोम के रूप में, एक सिंबल के रूप में देखा गया और अमेरिकन फाइनेंशियल क्राइसिस के लिए उनको जिम्मेदार ठहराया गया. और आगे आने वाला समय ज्यूज के लिए बहुत बुरा साबित हुआ. अमेरिका में एग्रीकल्चर सेक्टर भी बहुत ख़राब कंडीशन में था. किसानों पर इसकी बहुत गहरी चोट पड़ी थी. बहुत सारे किसानों को अपने फार्म से हाथ धोना पड़ा. उसमें बहुत सारे ब्लैक फार्मर्स थे. हूवर ने एक और डिवास्टेटिंग स्टेप लिया था. ही सेंट ट्रूप्स टू ब्रेक अप व्हाट वाज कॉल्ड द बोनस आर्मी. वॉशिंगटन में लगभग 12,000 की संख्या में वर्ल्ड वॉर वन वेटेरन्स या वॉर योद्धा इकट्ठे हुए थे. इनको गवर्नर बोनस के लिए उन्होंने कांग्रेस को एक पिटीशन दिया. उस पिटीशन को गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दिया. और इतना ही नहीं, उनके ऊपर शूट आउट का ऐलान किया गया. सरकार को ऐसा लगा कि ये डिमॉन्स्ट्रेटर्स अमेरिकन रिपब्लिक के लिए खतरा हैं, कि वास्तव में ऐसा नहीं था और वे अपने परिवारों के साथ बोनस की आशा में आए थे. और उन्होंने हूवर विले के नाम से अपने लिए छोटे छोटे रहने के ठिकाने बना रखे थे. तो इस बोनस आर्मी इंसिडेंट के बाद लोगों में जो थोड़ा बहुत विश्वास बचा था हूवर के ऊपर, वो भी ख़त्म हो गया. वॉज अ टाइम फॉर द इमरजेंस ऑफ FDR, फ्रैंकलिन डी रूज़वेल्ट, हु वॉज गवर्नर ऑफ न्यूयॉर्क इन 1928. एम टू नो अबाउट द फाइनेंशियल कंडीशन ऑफ अमेरिका थ्रू हिज वाइफ इलीना रूज़वेल्ट, हु यूज्ड टू वर्क इन पुअर डिस्ट्रिक्ट्स, प्रॉमिस्ड टू वर्क फॉर द अंडर प्रिविलेज्ड. इट वॉज अ लैंड स्लाइड विक्ट्री फॉर द डेमोक्रेट्स, जो अगले 20 साल तक पावर में रहे. 1933 की शुरुआत से रूज़वेल्ट ने अमेरिकन फाइनेंशियल कंडीशन को पटरी पर लाने के लिए बहुत सारे प्रयास शुरू कर दिए. उन्होंने 42 नई अल्फाबेट एजेंसीज शुरू की. लेकिन रूज़वेल्ट का एक स्टेप लोगों की समझ से बाहर था, कि उन्होंने सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन का पहला चेयरमैन जोसेफ कैनेडी को बनाया, जो कि एक स्विंडलर था. लेकिन रूज़वेल्ट जानते थे कि ही न्यू ऑल द ट्रिक्स, ही न्यू हाउ टू गेट अमेरिकन इकोनॉमी आउट ऑफ मेस. अमेरिकन पीपल हैड नथिंग बट टू वेट एंड वॉच. रूज़वेल्ट यूज्ड टू गिव रेडियो गाइडेंस टू पीपल, टू गिव देम मॉरल सपोर्ट दैट एवरीथिंग इज फाइन. ही वॉज एक्चुअली डूइंग थिंग्स ऑन ट्रायल एंड एरर बेसिस, बट इट वर्कड. ही टुक अप पब्लिक वर्क एट अ लार्ज स्केल. $5 billion were allocated to fight unemployment. He outlawed child labor. उसने child labor खत्म कर दिया. Number of public works undertaken like construction of hospitals, bridges, dams, schools. और ये projects World War II के बाद American economical development का आधार बने, उसका basis बने. American workers की union representation की भी शुरुआत की. इसी वजह से बिजनेस कम्युनिटी FDR को पसंद भी नहीं करती थी. FDR वॉज अनपर्टर्ब्ड. लेकिन हम ये कह सकते हैं कि इस एक दशक लंबी फाइनेंशियल क्राइसिस के रिपरकशन बहुत बाद तक महसूस किए गए और पूरे विश्व में कोई ऐसा देश नहीं बचा था जिसके ऊपर इस डिप्रेशन का एडवर्स इफेक्ट ना पड़ा हो. सबसे ज़्यादा जर्मनी और चिली जैसे देशों पर हुआ था. सो नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द इकोनॉमिक डिप्रेशन ऑफ 1929. During the first 5 years of the depression, the economy shrank to 50%. The depression affected politics by shaking confidence in unfettered capitalism. That type of laissez-faire economics is what President Herbert Hoover advocated, and it had failed. The dust bowl drought destroyed farming in the Midwest. It lasted for 10 years, too long for most of the farmers to hold out. In 1928, the final year of the Roaring Twenties, unemployment was 3.2%. Now let's discuss about the impact of depression on other countries. Depression का सबसे बुरा प्रभाव जर्मनी पे पड़ा था.
आर्थिक संकट के परिणाम स्वरूप जर्मनी में बेरोजगारी बहुत बढ़ गई थी। 1932 तक लगभग 60 लाख लोग बेरोजगार हो गए थे। इससे जर्मनी में वैमार गणतंत्र की स्थिति कमज़ोर हो गई थी और इसी का फ़ायदा हिटलर ने उठाया था और वो सत्ता में आ गया था। तो इस प्रकार आर्थिक मंदी की वजह से जर्मनी में नाजीवाद आया। 1931 में आर्थिक मंदी के कारण ब्रिटेन ने गोल्ड स्टैंडर्ड को त्याग दिया था और गोल्ड का एक्सपोर्ट भी बंद कर दिया था। गवर्नमेंट ने इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन की पॉलिसी को अपनाया। इससे आर्थिक मंदी से उबरने में ब्रिटेन को मदद मिली। व्यापार में भी उसने संरक्षण की नीति को अपनाया और धीरे धीरे व्यापार संतुलन ब्रिटेन के पक्ष में हो गया। ब्रिटिश सरकार ने सस्ती मुद्रा दर को अपनाया जिससे बैंक दर में कमी आई और विभिन्न उद्योगों को बढ़ावा मिला। जर्मनी से बहुत ज़्यादा कंपेंसेशन मिलने की वजह से फ्रांस की इकोनॉमिक कंडीशन पहले से ही अच्छी थी, इसीलिए डिप्रेशन का उस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा। फ्रांस की मुद्रा फ्रैंक अपनी साख बचाए रखने में सफल रही। रूस में स्टालिन की आर्थिक नीतियों और पंचवर्षीय योजनाओं से आर्थिक स्थिति पहले से ही अच्छी थी, इसलिए वो भी इकोनॉमिक डिप्रेशन से बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ। इससे विश्व के सामने साम्यवादी व्यवस्था की मजबूती और पूंजीवादी व्यवस्था का खोखलापन साबित हुआ। अमेरिका में बेरोजगारी 1,30,00,000 हो गई। यूरोप में जो आर्थिक मंदी आई उससे अमेरिका का यूरोपीय ऋण डूबने की स्थिति में आ गया। 1932 के चुनाव में आर्थिक संकट के कारण ही रिपब्लिकन पार्टी के हुवर पराजित हुए थे और डेमोक्रेटिक पार्टी के रूजवेल्ट अपने आर्थिक सुधार कार्यक्रम की घोषणा की वजह से चुनाव जीते थे। ऑस्ट्रेलिया की अर्थव्यवस्था कृषि और औद्योगिक उत्पादों के निर्यात पर निर्भर थी, इसीलिए उस पर सबसे अधिक असर पड़ा था। कनाडा में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन 58% तक कम हो गया था और नेशनल इनकम 55% तक गिर गई थी। कुछ ऐसे देश जिन पे इस डिप्रेशन का बहुत बुरा प्रभाव पड़ा था वो थे चिली, बोलीविया और पेरू। इन लैटिन अमेरिकन देशों को बहुत ज़्यादा नुकसान फेस करना पड़ा था। सबसे खराब इम्पैक्ट हुआ कि वहाँ पे फासीवादी आंदोलन शुरू हो गए। तो हम ये देखते हैं कि 1929 की इस आर्थिक मंदी का अमेरिका ही नहीं बल्कि पूरे विश्व पे प्रभाव पड़ा था और अमेरिका भी वर्ल्ड वॉर टू के समय ही रिकवरी कर पाया। जब अमेरिका ने वर्ल्ड वॉर टू में प्रवेश किया, यू नो द इंसिडेंट ऑफ पर्ल हार्बर विच वॉज अटैक बाय जापान इन 1941, उसी समय अमेरिका ने अपनी मिलिट्री सर्विसेज में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया और बहुत सारे लोगों को रोज़गार मिला और बहुत सारे नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए गए और धीरे धीरे अमेरिकन इकोनॉमी जो लंबे समय से 1929 से झेलती चली आ रही थी वो 1941 के बाद, इनफैक्ट वर्ल्ड वॉर टू के ओवर होने के बाद ही वो पटरी पर आ पाई। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे स्टूडेंट्स, वी विल डिस्कस अनदर टॉपिक इन द नेक्स्ट क्लास।